नमस्कार। रिसेंटली हमारी एक वीडियो पर एक मदर का कमेंट आया था कि उनकी 3 महीने की बच्ची है जो कि मुंह खुला करके सोती है और काफ़ी सोते टाइम खर्राटे यानी स्नोरिंग करती है, जिससे मदर बहुत ज़्यादा परेशान है। तो इसका जवाब मैं आज देना चाहता हूँ। तो ये जो प्रॉब्लम होती है अक्सर 3 साल के बच्चे में, ये एडिनोइड्स की वजह से होती है। एडिनोइड्स हमारे गले में एक तरह के टॉन्सिल होते हैं जिनका साइज बढ़ जाता है किसी छोटे मोटे इन्फेक्शन की वजह से, जिसे हम एडिनोइड हाइपरट्रोफी बोलते हैं। आप एक बार कंजर्वेटिव मेथड से इसको ट्रीट करने की कोशिश करते हैं, जिसमें कुछ स्प्रेज होते हैं जो नाक में डाले जाते हैं, जिससे बच्चे को कुछ टाइम के लिए रिलीफ मिल जाता है। लेकिन फिर भी अगर आपके बच्चे की रात की नींद ठीक नहीं है, बच्चे की ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रही है, तो आप जरूर से जरूर अपने पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट करें, क्योंकि इसका अल्टीमेट इलाज होता है एक छोटी सी सर्जरी, जिसके थ्रू बच्चे के एडिनोइड्स को निकाल दिया जाता है और उसके बाद में बच्चा एकदम सिम्टम फ्री हो जाता है और बच्चे की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी हो जाती है। थैंक यू।